सावन दस्तक दे चुका है और कविवार में इस बार की कविता मेरे बचपन की बारिश भी बड़ी हो गई। ऑफिस की खिड़की से जब देखा मैंने मौसम की पहली बरसात को, काले बादल की गरज पर नाचती बूंदों की बारात को, एक बच्चा मुझसे निकलकर भागा था भीगने बाहर, रोका बड़प्पन ने मेरे पकड़ के उसके हाथ को। बारिश और मेरे बचपने के बीच एक दीवार खड़ी हो गई, लगता है मेरे बचपन की बारिश भी बड़ी हो गई। वो बूंदे कांच की दीवार पर खटखटा रही थी, मैं उनके संग खेलता था कभी, शायद इसीलिए बुला रही थी, पर तब मैं छोटा था और ये बातें बड़ी थी, तब घर वक्त पर जाने की किसे पड़ी थी। अब तो बारिश पहले राहत फिर आफत बन जाती है, जो गरज पहले लुभाती थी अब वही डराती है। मैं डरपोक हो गया और बदनाम ये सावन की झड़ी हो गई, लगता है मेरे बचपन की बारिश भी बड़ी हो गई। जिस पानी में छपाके लगाते उसमें कीटाणु दिखने लगा, खुद से ज्यादा फिक्र ये कि लैपटॉप भीगने लगा। स्कूल में दुआ थी कि बरसे बेहिसाब और छुट्टी हो जाए, अब भीगे तो डरे कि कल कहीं ऑफिस की छुट्टी ना हो जाए। सावन जब चाय और पकौड़ों की सोहबत में इत्मीनान से बीतता था, वो दौर वो घड़ी बड़े होते होते कहीं खो गई, लगता है मेरे बचपन की बारिश बड़ी हो गई। आपके भी बचपन की बारिश जरूर बड़ी हो गई होगी, तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बताइए मुझे कि क्या ये सच है या नहीं।